नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपके लिए लाए हैं भगवान शिव का पवित्र और शक्तिशाली स्तोत्र रुद्राष्टकम, जिसे गोस्वामी तुलसीदास जी ने रचित किया है। ये स्तोत्र भगवान शिव की महिमा का गुणगान करता है और आत्मा को शांति प्रदान करता है। इस वीडियो में हम हर श्लोक को पहले संस्कृत में सुनेंगे, फिर तुरंत उसका हिंदी में अर्थ और व्याख्या करेंगे और इसके बाद अंग्रेजी में भी अर्थ और विस्तृत व्याख्या देंगे। तो तैयार हो जाइए इस आध्यात्मिक यात्रा के लिए और भगवान शिव की भक्ति में डूबने के लिए। ओम नमः शिवाय। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। श्लोक 1। नमामि शमीशान निर्वाणरूपम् विभुं व्यापकं ब्रह्मवेदस्वरूपं निजं निर्गुणं निर्विकल्पं निरीहं चिदाकाशमाकाशवासं भजेहम। हिंदी अर्थ। मैं ईशान, निर्वाण के स्वरूप, सर्वव्यापी ब्रह्म और वेदों के स्वरूप, निजी, निर्गुण, निर्विकल्प, इच्छा रहित, चेतन आकाश में निवास करने वाले भगवान शिव को नमस्कार करता हूँ। इस श्लोक में भगवान शिव को परम सत्य और मुक्ति का स्वरूप बताया गया है। वे सर्वव्यापी हैं और वेदों का मूल हैं। वे गुणों, भेदभाव और इच्छाओं से परे हैं और उनकी चेतना आकाश की तरह अनंत है। ये श्लोक हमें शिव की महानता और उनकी आध्यात्मिक शक्ति की ओर ले जाता है, जो भक्तों को संसार से मुक्ति दिलाती है। इंग्लिश मीनिंग। I bow to Lord Ishana, the embodiment of liberation, omnipresent, the essence of Brahma and the Vedas, eternal, attributeless, unchanging, desireless and residing in the sky of consciousness. This verse establishes Lord Shiva as the ultimate reality and the source of liberation. His omnipresence and connection to the Vedas highlight his divine nature. Being attributeless and desireless, he transcends worldly limitations, residing in the infinite realm of pure consciousness, guiding devotees towards spiritual awakening. Shlok 2. Nirakaramomkaramoolam turiyam गिराज्ञानगोतीतमीशं गिरीशं करालं महाकालं कालं कृपालुं गुणागार संसारं पारं नतोऽहम्। हिंदी अर्थ। मैं निराकार, ओमकार के मूल, तुरीय अवस्था में रहने वाले, वाणी, ज्ञान और इंद्रियों से परे, भयंकर, महाकाल, काल के भी काल, कृपालु और गुणों के भंडार और संसार से परे भगवान शिव को नमस्कार करता हूँ। इस श्लोक में शिव को ओमकार प्रणव का मूल और तुरीय अवस्था, जागृत, स्वप्नों और सुषुप्ति से परे का स्वरूप बताया गया है। वे वाणी और ज्ञान से परे हैं। उनका भयंकर रूप समय को नष्ट करने वाला है, फिर भी वे कृपालु हैं और संसार के बंधनों से मुक्ति दिलाते हैं। ये श्लोक उनकी शक्ति और करुणा का सुंदर संगम दर्शाता है। English meaning. I salute the formless Lord, the root of Omkara, in the transcendental state, beyond speech, knowledge and senses, fierce, the destroyer of time, compassionate, the abode of virtues and beyond the cycle of samsara. Shiva is described as the origin of the sacred Om and the transcendental state Turiya, beyond human comprehension. His fierce form as Mahakala, the destroyer of time, showcases his power, while his compassion allows him to guide devotees beyond the cycle of birth and death, embodying both strength and kindness. Shlok 3. तुषाराद्रिसङ्काशगौरं गम्भीरं मनोभूतकोटिप्रभाश्रीशरीरं स्फुरन्मौलिकल्लोलिनीचारुगङ्गा लसत्फालबालेन्दु कंठे भुजंगा। हिंदी अर्थ। हिमाचल के समान गौरवर्ण, गंभीर, करोड़ों सूर्यों की कांति वाले, जिनके मस्तक पर गंगा और जटाओं में चंद्रमा शोभित हैं और गले में सर्प है, उन शिव को मैं भजता हूँ। ये श्लोक शिव के सुंदर और अलौकिक स्वरूप का वर्णन करता है। उनका गौरवर्ण हिमालय की शुद्धता और शांति को दर्शाता है। गंगा उनकी जटाओं से बहती है, जो प्रकृति के साथ उनके संबंध को दिखाती है। चंद्रमा और सर्प उनके शांत और निर्भय स्वभाव के प्रतीक हैं। ये श्लोक भक्तों के मन में शिव के प्रति श्रद्धा और भक्ति जगाता है। English meaning.
I worship Shiva, fair as the snowy mountains, profound, radiant with the brilliance of millions of suns, with the Ganga flowing from his matted locks, a crescent moon on his forehead, and serpents around his neck. This verse vividly describes Shiva's divine appearance, symbolizing purity, snowy complexion, cosmic energy, Ganga, balance, crescent moon, and fearlessness, serpents. The imagery evokes awe and devotion, portraying Shiva as both majestic and approachable, deeply connected to nature and the cosmos. Shlok 4. Chalat kundalam bhru sunetram vishalam prasannananam neelakantham dayalum mrigadhish charmambaram mundmalam priyam shankaram sarvanatham bhajami. हिंदी अर्थ: जिनके कानों में कुंडल, भौहें सुंदर, नेत्र विशाल, चेहरा प्रसन्न, गला नीलकंठ, दयालु, जो मृगचर्म पहनते हैं और मुंडमाला धारण करते हैं, उन सर्वनाथ शंकर को मैं भजता हूँ। ये श्लोक शिव के सुंदर और दयालु स्वरूप को दर्शाता है। उनके नीले गले नीलकंठ का उल्लेख उनके द्वारा विषपान की कथा को याद दिलाता है। मृगचर्म और मुंडमाला उनके वैराग्य और शक्ति को दर्शाते हैं, जबकि उनका प्रसन्न चेहरा उनकी करुणा को दिखाता है। ये श्लोक भक्तों को शिव की सौम्यता और शक्ति दोनों की ओर आकर्षित करता है। English meaning: I adore Shiva with quivering earrings, beautiful eyebrows, large eyes, a serene face, blue throat, compassionate, adorned with tiger skin and a garland of skulls, the Lord of all. This verse highlights Shiva's compassionate and serene nature alongside his ascetic attributes. His blue throat, Neelkant, signifies his sacrifice during the churning of the ocean, while the tiger skin and garland of skulls represent his detachment and power over death. The description makes Shiva both divine and relatable to devotees. Shlok 5. Prachandam prakristam pratalbham paresham अखंडम अजम भानुकोटि प्रकाशम त्रियः शूल निर्मूलनम शूलपाणिम भजेहम भवानी पतिम भावगम्यम। हिंदी अर्थ: जो प्रचंड, श्रेष्ठ, पराक्रमी, अखंड, अजन्मा, करोड़ों सूर्यों के समान प्रकाशमान, त्रिशूलधारी और भवानी के पति हैं, उन भाव से प्राप्त होने वाले शिव को मैं भजता हूँ। ये श्लोक शिव की शक्ति, श्रेष्ठता और अनंत स्वरूप को दर्शाता है। वे अजन्मा और अखंड हैं, जो उनकी अनादि प्रकृति को दिखाता है। त्रिशूल से वे संसार के दुखों का नाश करते हैं। भवानी के पति के रूप में वे भक्ति से प्राप्त होने वाले प्रेममय ईश्वर हैं। ये श्लोक उनकी शक्ति और भक्ति की सरलता को जोड़ता है। English meaning: I worship the fierce, supreme, valiant, indivisible, unborn, radiant as millions of suns, holding a trident, the destroyer of miseries, the consort of Bhavani, attainable through devotion. This verse emphasizes Shiva's immense power, eternal nature and radiance. His trident symbolizes the destruction of ignorance and suffering, while his role as Bhavani's consort highlights his accessibility through love and devotion, making him a deity who balances strength with compassion. Shlok 6. कलातीत कल्याण कल्पांतकारी सदा सज्जनानंददाता पुरारी चिदानंद संदोह मोहापहारी प्रसीद प्रसीद प्रभो मन्मथारी। हिंदी अर्थ: जो कला से परे, कल्याणकारी, कल्प का अंत करने वाले, सज्जनों को आनंद देने वाले, पुरारी, चिदानंद के समूह और मोह का नाश करने वाले हैं, उन प्रभु से मैं प्रार्थना करता हूँ। ये श्लोक शिव को समय से परे और कल्याणकारी बताता है। वे सज्जनों को सुख और आनंद देते हैं और मोह माया का नाश करते हैं। पुरारी के रूप में वे त्रिपुरासुर का संहार करने वाले हैं। ये श्लोक भक्तों को शिव की शरण में आने और मोह से मुक्ति पाने की प्रेरणा देता है। English meaning: beyond time auspicious, the destroyer of cosmic cycles, the giver of joy to the virtuous, the enemy of Tripura, the embodiment of bliss and the remover of delusion, I pray to you, O Lord. This verse celebrates Shiva's eternal and auspicious nature. As the destroyer of cosmic cycles and the demon Tripura, he grants spiritual clarity and joy to the virtuous. His ability to remove delusion makes him the ultimate guide for those seeking liberation from worldly attachments. Shlok 7. नयावदुमानाथ पादारविन्दं भजन्तीह लोके परे वानराणां
न तावत् सुखं शांति संतापनाशम प्रसीद प्रभो सर्वभूताधिवासम। हिंदी अर्थ, जब तक मनुष्य भगवान शिव के चरण कमलों की भक्ति नहीं करता, तब तक उसे सुख, शांति और दुखों का नाश नहीं मिलता। हे प्रभु, सभी प्राणियों के हृदय में निवास करने वाले, कृपा करें। ये श्लोक शिव भक्ति की अनिवार्यता को दर्शाता है। बिना उनकी भक्ति के सुख और शांति की प्राप्ति असंभव है। शिव सभी प्राणियों के हृदय में निवास करते हैं और ये श्लोक भक्तों से उनकी शरण में आने की प्रार्थना करता है। ये भक्ति के महत्व को सरल और गहन रूप में प्रस्तुत करता है। English meaning: Without devotion to the lotus feet of Lord Shiva, no one in this world or beyond can attain happiness, peace or freedom from suffering. O Lord dwelling in all beings, be pleased. श्लोक 8। न जानामि योगं जपं नैव पूजां, न तोऽहं सदा सर्वदा शम्भुतुभ्यं, जराजन्मदुःखौघतातप्यमानं, प्रभो पाहि यापन्नमामीश शंभो। हिंदी अर्थ, मैं न योग